हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के इस क्लास में हम देखने वाले एक्सपेरिमेंट, और वो भी एक्सपेरिमेंट रहेगा हमारा बिटवीन बेस एंड मेटल। तो ये जो आप देख रहे हो ये है कॉस्टिक सोडा, जिसको हम NaOH भी कहते हैं। और ये क्या है, एक बेस है जो कि ड्रेन क्लीनर में भी यूज किया जाता है। और ये जो है मेरे पास में ये है बेकिंग सोडा, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि मैं किस तरीके से थ्रू एक्सपेरिमेंट आपको समझाने वाली हूँ। ये है हमारा विनेगर जो हम ऑफन चाउमीन और नूडल्स में यूज करते हैं। और ये है सिंपल वाटर जिसमें हम कॉस्टिक सोडा को डिसॉल्व करने वाले हैं। और यहाँ पर कुछ बैलून्स रखे हुए हैं, और साथ में ही आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एल्यूमिनियम फॉइल के मैंने छोटे छोटे सर्कल्स बना के रखे हुए, छोटे छोटे गोले बना के रखे, ताकि हम उसको एक्सपेरिमेंट में यूज कर सके। अब हम अपना एक्सपेरिमेंट देखते हैं, और इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए मैं सबसे पहले क्या करूंगी, मैं कॉस्टिक सोडा जो है वो कॉस्टिक सोडा लेकर वाटर में अच्छे से डिसॉल्व करूंगी। वैसे कॉस्टिक सोडा को डिसॉल्व करने के लिए हमें हल्का सा लूकवार्म वाटर चाहिए रहता है, जो कि कॉस्टिक सोडा को प्रॉपरली डिसॉल्व कर सकता है। अब क्या होगा कि जब आप कॉस्टिक सोडा को वाटर में डिसॉल्व कर रहे हो, तो आप ये देखना है आपको कि वो प्रॉपरली डिसॉल्व हो जाए। और स्टूडेंट्स, एक और इंटरेस्टिंग थिंग मैं आपको बताऊं कि ये आप किसी भी ड्रेनेज को क्लियर करने के लिए भी इसका यूज हो सकता है। अब क्या करना है आपको कि जैसे ही कॉस्टिक सोडा वाटर में पूरी तरीके से डिसॉल्व हो जाएगा, हम उस सॉल्यूशन को पोर करेंगे यहाँ पर रखे हुए एक कंटेनर्स में। जब आप कंटेनर में उसको पोर कर लोगे, उसके बाद में हम देखेंगे कि इस कॉस्टिक सोडा के साथ, इट मींस मेटल के साथ में, इस बेस के साथ में मेटल किस तरीके से रिएक्ट होता है। तो देखो, अभी मैं ये जो सॉल्यूशन जो है वो मैं ट्रांसफर कर रही हूँ इस छोटे से कंटेनर में। और इस सॉल्यूशन क्या है, ये सॉल्यूशन एक बेस है। अब देखिए, इसी बेस में मैं क्या कर लेती हूँ, मैं यहाँ पर कुछ पीसेस जो है एल्यूमिनियम के, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। जब मैं एल्यूमिनियम के पीसेस इसमें ऐड करूंगी तो सडनली रिएक्शन होगी। इसीलिए हम क्या करते हैं, पहले जो एल्यूमिनियम के जो छोटे छोटे हमने गोले बनाए हुए हैं वो हम इस बैलून के अंदर डाल लेते हैं, क्योंकि हमें ये रिएक्शन रिकॉर्ड भी करना है कि उनके बीच में रिएक्शन क्या हो रही है। तो आप इस तरीके से पूरे जितने भी आपने सर्कल्स बनाए हैं, स्पीयर्स बनाए, वो आप इसमें लगा दीजिए। और उसके बाद में ये बैलून जो है हम इस कंटेनर के ऊपर इस तरीके से लगा लेते हैं। अब क्या होता है, हम क्या करेंगे, उस बैलून के अंदर जो एल्यूमिनियम फॉइल है छोटे छोटे पीसेस में, उसको हम पोर करेंगे उस सॉल्यूशन में। स्टूडेंट्स, अब आप देख सकते हो कि वहां पर रिएक्शन होना स्टार्ट हो चुकी है। और हम ये देख सकते हैं कि वहां पर देखिए छोटे छोटे सर्कल्स जो है वो रिएक्ट हो रहे हैं NaOH के साथ में। अब रिएक्शन जैसे हमें पता है कि एल्यूमिनियम रिएक्ट होगा बेस के साथ में, और वो बनाएगा एल्यूमिनियम के साथ में रिएक्ट होकर वो बनाता है सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। आप देख सकते हो यहाँ पर, देखो ध्यान से, हाइड्रोजन गैस फॉर्म हो रही है, और साथ में ही हमारा बैलून जो है वो भी वहां पर साइज में बढ़ रहा है। और ये साइज क्यों बढ़ रहा है हम देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन गैस जो है वो यहाँ पर जमा हो रही है। अब आप देखोगे थोड़ी देर से ये बैलून जो है वहां से एकदम से बाहर निकल आएगा, बस तो नहीं होगा बट वहां से सीधे निकल जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जितनी भी हाइड्रोजन गैस है वो क्या हो रही है, वहां पर कलेक्ट हो रही है और ज्यादा प्रेशर क्रिएट कर रही है। इसलिए देखिए, आप देख सकते हो कि बैलून जो है वहां से निकल चुका है। अब देखो, अब यहाँ पर आप स्टिल देख सकते हो कि कुछ रिएक्शन हो रही है, और वहां पर जो है हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है। अब मैं क्या करती हूँ, एक मैचस्टिक लाती हूँ, और मैचस्टिक लाने के बाद में आप जैसे ही इसके माउथ के ऊपर रखोगे तो देखिए यहाँ पर ये जो पॉप साउंड भी आया, और साथ में हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पर वो गैस इनफ्लेमेबल है, वो भी हमने दिखा दिया। अब देखो, आप देख सकते हो कंटिन्यूअसली, आप देख सकते हो कि उसमें से कोई गैस जो रिलीज हो रही है, और ये जो रिलीज गैस है वो है हाइड्रोजन गैस। अब हम यहाँ पर दूसरा एक्सपेरिमेंट करते हैं, और थ्रू दैट एक्सपेरिमेंट हम ये देखेंगे कि किस तरीके से जब एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड का जब रिएक्शन होगा तब किस तरीके से कौन सी गैस निकलेगी, ये मैं बताती हूँ आपको। तो जो हमने पहले बेकिंग सोडा लिया था उसको एक छोटा सा पेपर का इस तरीके से हम कोन बना लेते हैं, और इस कोन में हम ये बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। बेकिंग सोडा ऐड करने का ये बेटर वे होता है ताकि वो प्रॉपरली उसमें ऐड हो जाए। तो फिर देखो, हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड करना स्टार्ट कर दिया, और वो बैलून के अंदर जो तक के वो पहुंच जाएगा। और अब हम क्या देखने वाले हैं कि वहां पर हमारी हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हुई है, और जब बेकिंग सोडा के साथ किसी एसिड की रिएक्शन होगी तो CO2 गैस इवॉल्व होती। तो अब ये CO2 गैस का भी प्रेजेंस हम देखेंगे थ्रू एक्सपेरिमेंट। अब हमने क्या किया, बैलून में तो फिल कर लिया बेकिंग सोडा, अब हमने विनेगर लिया है, और विनेगर को मैं पोर कर रही हूँ ये मेरे पास में जो दूसरा कंटेनर रखा हुआ है उस दूसरे कंटेनर में। जैसे आपने इसमें विनेगर डाल दिया है,
आप देखोगे ये विनेगर मैंने इसमें फिल कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस बैलून को जिसमें हमने बेकिंग सोडा भरा था उस बैलून को उसके ऊपर लगा देते हैं प्रॉपरली, ताकि हमें रिएक्शन दिख सके। अब जैसे हमने बैलून को उसके ऊपर लगाया और हमने क्या किया, हमने अलाउ किया बेकिंग सोडा को एसिड के साथ रिएक्ट होने के लिए। अब जैसे ही आप उसको बेकिंग सोडा को एसिड में जैसे ही डालते हो तो देखो वहां पर सडन रिएक्शन हो रही है, और वो रिएक्शन में देखो यहाँ पर ब्रिस्क एफरवेंसेस निकल रही है जो कि रिलीज कर रही है CO2 गैस को। आप साइज देख सकते हो स्टूडेंट्स की साइज जो है बैलून का किस तरीके से बड़ा हो चुका है, और ये बड़ा साइज इसीलिए हुआ है क्योंकि उसमें कौन सी गैस बन रही है, CO2 गैस, और वो गैस जो है यहाँ पर स्पेस ले रही है। सो ये भी रिएक्शन हम पहले भी बहुत बार स्टडी कर चुके हैं, और यहाँ पर भी हम ये रिएक्शन आराम से देख सकते हैं। अगर आप इन दोनों बैलून्स जो हमने बनाए हैं, इन दोनों बैलून्स में डिफरेंस देखोगे तो फर्स्ट बैलून जो है वो थोड़ा लाइटर रहेगा। अब स्टूडेंट इस कंटेनर में आप देखो ध्यान से, हमने जो मेटल बॉल्स मिलाए थे वो मेटल बॉल्स पूरी तरीके से डिसॉल्व हो गए हैं। सो हमें ये प्रूफ करता है कि वहां पर सॉल्ट बन गया है, बट वो सॉल्ट क्या है, वहां पर डिसॉल्व हो गया है। सो स्टूडेंट, आई होप आप सभी को आज का वीडियो भी अच्छा लगा होगा।